हे गाइस, वेलकम टू दिस वीडियो। तो आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा केबल लाइन वायर में कैसे इस कनेक्टर को लगाते हैं। तो पहले आप लोगों को एक प्लास ले लेना है और इस वायर को काट लेना है ऐसे। उसके बाद एक अच्छे ब्लेड ले लीजिए जिसमें बहुत अच्छा धार हो और बहुत ही ध्यान से इसको ऐसे कट कर लीजिए। इतना सा कट कर लीजिए। देन उसके बाद ऐसे कट कर लीजिए। बहुत ही ध्यान से कीजिएगा, हाथ कट सकता है आपका। उसके बाद इसको ऐसे फोल्ड कर लीजिए। देन इसका ये जो पार्ट है इसको आप ब्लेड से इतना सा रख के बस इसको काट लीजिए। और ये जो रिंग है इसको पहले यहाँ पे सेट कर दीजिए और उसके बाद इसको कनेक्टर को ऐसे लगा लीजिए। उसके बाद अब चाहे तो प्लास से ऐसे प्रेस करके इसको लगा सकते, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा एक लाइटर ले लीजिए और रिंग को थोड़ा पीछे लेके आ जाइए और ये जो पोर्शन है इस पोर्शन को इस लाइटर में गरम कर लीजिए। उसके बाद आप चाहे तो हाथ से भी ये घुस जाएगा, ठीक है, प्लास की भी ज़रूरत नहीं है। घुस गया। देन ये जो रिंग है इसको यहाँ पे लाके अच्छे से इसको टाइट कर दीजिए। हो गया आपका। अब ये जो वायर है इसको आप इतना रख के काट लीजिए। ठीक है, बहुत ही आसानी से हो गया। आप इसको अब ये निकलेगा भी नहीं और बहुत ही टाइट से ये प्रेस हो गया है। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरा नया चैनल है।